गुड मॉर्निंग फ्रेंड, देख सकते हैं बहुत ही क्यूट है। देखिए देखिए, ये बच्चा है बच्चा। और देखिए ऊपर भी बहुत सारे बैठे हैं। बहुत ही क्यूट क्यूट बच्चे निकल के आए इस बार। किसी भाई को अगर लेना हो तो हमसे कांटेक्ट करिए। और कमेंट में लिख के बताइएगा कि आपको कैसा लगा ये बच्चे सब। थैंक यू फ्रेंड, बाय बाय।